So class, pay attention. Starting with introduction. Introduction to applied social psychology. Before we talk about applied social psychology, we talk about social psychology. And social psychology is what? Basically studying human behavior in reference to the context, in reference to the environment, in reference to other humans around us. ठीक है? So basic social psychology के theory, theoretical principles को जब हम apply करते हैं in real life, okay? तब हम applied social psychology पढ़ते हैं, ठीक है? What are different topics जो हम social psychology में पढ़ते हैं? Aggression, social cognition, what else? Anxiety. Okay, social psychology में. Human behavior, what else? Conformity, social influence, compliance. So these are all theoretical in nature. ठीक है? इनके basis पे जब हम applied social psychology में आते हैं, हम इन्हीं theoretical topics का अपनी society में, अपने culture में, अपने environment में उनका application पढ़ते हैं. ठीक है? So, एक term में हम applied social psychology को ऐसे भी कह सकते हैं कि applied social psychology is the use of social psychology to solve world problems. Class, please don't talk amongst yourselves. This is your revision time. Revise properly, otherwise exam में कुछ नहीं लिख पाओगे. ठीक है? What are the four goals in research? Prediction. Now, first क्या आता है? Description. Prediction. Description. Prediction. Explanation. Casualty नहीं, causality. Casualty means something else. जब हम सोशल साइकोलॉजी की बात करते हैं उसमें जब हम थ्योरेटिकल बेसिस पे रिसर्च करते हैं देन दीज फोर आर योर गोल्स. ठीक है? वी आर डिस्क्राइबिंग अ फिनोमेना, वी आर प्रिडिक्टिंग अ फिनोमेना, वी आर एक्सप्लेनिंग द फिनोमेना एंड वी आर ऑल्सो अंडरस्टैंडिंग द कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप्स. ठीक है? बट जब उसका रियल वर्ल्ड एप्लीकेशन होता है टू सॉल्व सोसाइटल प्रॉब्लम्स तो एक और गोल आ जाता है विच इज कॉल्ड एग्जैक्टली. इस रूम में, रूम नंबर 4. ठीक है? नाउ रिसर्च. व्हाट इज रिसर्च? A group of research methods are called scientific method. What else? An idea or problem can be studied with the help of research techniques. Hmm. Data collection and statistically analyzed to either accept or refute the idea. Okay, exactly. Research study can be replicated or interrupted by others. So, hum research ke through we analyze the environment around us, we try to understand certain phenomenon, ठीक है? And that is done in a systematic manner. जो आपने बोला, whether to refute an idea or to produce a new idea. Refute क्या होता है? कि एक already accepted idea को cancel out करना, ठीक है? That is also something research can do. Now, research is supposed to be a systematic method. तो research follows 5 core values. Core values क्या हैं? Accuracy. 1 by 1. Accuracy. Objectivity. Objectivity. Skepticism. Skepticism. Open-mindedness and ethics. Okay.
एक्यूरेसी मीन्स आपका रिसर्च टू द पॉइंट होना चाहिए. ऑब्जेक्टिविटी मीन्स देर शुड नॉट बी एनी बायस. स्केप्टिसिज्म मीन्स यू नीड टू बी क्रिटिकल अबाउट एवरी रिसर्च आइडिया यू हैव एंड एवरी फाइंडिंग यू गेट. ओपन माइंडेडनेस की यू शुड बी ओपन टू गेटिंग एनी काइंड ऑफ रिजल्ट्स. अगर आपका हाइपोथेसिस कुछ है और उसके अगेंस्ट में आपको रिसर्च रिजल्ट्स मिल रहे हैं तो उस केस में आगे बैठो. सी स्केप्टिसिज्म के दो स्पेलिंग्स होते हैं, एस सी भी होता है, एस के भी होता है. दिस इज द ब्रिटिश थिंग, दैट इज द अमेरिकन थिंग. ओपन माइंडेडनेस, आगे आके बैठो, आपको ही बोला है, कोई बात नहीं, उसके पास भी बुक है, सब समझ आएगा. कि अगर आपके रिजल्ट्स आपके हाइपोथेसिस के अगेंस्ट भी हैं, यू शुड बी ओपन माइंडेड इनफ टू एक्सेप्ट देम. देन एथिक्स. एथिक्स क्या होता है? देयर शुड बी अ सेंस ऑफ मोरालिटी, अ सेंस ऑफ राइट एंड रॉन्ग व्हेन यू कंडक्ट रिसर्च. व्हेन एवर यू कंडक्ट रिसर्च यू शुड नॉट बी हार्मिंग एनी पर्सन. ठीक है. नाउ डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिसर्च मेथड्स. रिव्यू एंड सेकेंडरी रिसोर्सेस, इसमें आपके जो ऑलरेडी डॉक्यूमेंटेड चीज़ें हैं यू स्टडी देम. देन डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन. ऑब्जर्वेशन क्या होता है? किसी चीज़ को बैठ के एक नज़रिए से देखना. ऑब्जर्वेशन कैन ऑल्सो बी अ रिसर्च. ओके, लाइक आई वॉन्ट टू स्टडी पीपल्स बिहेवियर इन द मार्केट. ओके, तो आई कैन गो एक शॉप के साइड में कैशियर बन के बैठ जाऊँ एंड आई जस्ट ऑब्जर्व द थिंग्स हैपनिंग अराउंड मी. दैट इज़ ऑल्सो अ टाइप ऑफ रिसर्च. ठीक है. देन की इंडिकेटर्स, लोकल इंडिकेटर्स एंड नेशनल ग्लोबल इंडिकेटर्स. फॉर एग्जाम्पल जो इंडिकेटर्स जो हमारी गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस या इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस दे रिलीज डेटा, उसके बेसिस पे रैंकिंग्स वगैरह आती हैं. सो दोज काइंड ऑफ इंडिकेटर्स. देन इंटरव्यूज. इंटरव्यूज आर ऑफ मेनी काइंड, स्ट्रक्चर्ड, सेमी स्ट्रक्चर्ड, अनस्ट्रक्चर्ड. थ्री टाइप्स ऑफ इंटरव्यूज. ओके, इंटरव्यू क्या होता है? इज इट जस्ट वन ऑन वन टॉक? क्या हम उस टॉक के थ्रू कुछ असर्टेन करने की कोशिश करते हैं, कुछ एनालाइज करते हैं? इंटरव्यूज किस टाइप के होते हैं? हो सकता है कि मुझे कोई सर्वे चल रहा हो, कोई नेशनल सर्वे हो, एंड यू गेट अ कॉल कि आप, हाँ, या फिर अगर आपसे कोई किसी चीज़ का रिव्यू मांग रहा है. और जॉब इंटरव्यूज, तो बेसिकली एन इंटरव्यू इज अ काइंड ऑफ अ कॉन्वर्सेशन विच इज ऑल्सो गोल ओरिएंटेड. ठीक है. उस इंटरव्यू के थ्रू आप सिर्फ बातचीत नहीं कर रहे हो, यू आर ट्राइंग टू एस्टैब्लिश समथिंग. नाउ देर कैन बी थ्री टाइप्स ऑफ इंटरव्यू, स्ट्रक्चर्ड, सेमी स्ट्रक्चर्ड, अनस्ट्रक्चर्ड. स्ट्रक्चर्ड इज वेयर आपके जो क्वेश्चंस होंगे इंटरव्यू में वो आप ऑलरेडी डिटर्मिन करके रखते हो. ठीक है. विच यू ऑलरेडी डिटर्मिन द क्वेश्चंस एंड उसके अकॉर्डिंग आप आंसर्स लेते हो, टू द पॉइंट क्वेश्चंस एंड टू द पॉइंट आंसर्स. सेमी स्ट्रक्चर्ड इज जिसमें कि आपके क्वेश्चंस एक हद तक सेट होते हैं और जब आपका पार्टिसिपेंट आपको रिस्पॉन्ड करता है तो आप क्वेश्चंस थोड़े से मॉडिफाई करके फिर पूछते हैं, लाइक अ जॉब इंटरव्यू. जॉब इंटरव्यू इज अ सेमी स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू. एग्जैक्टली. अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू इज जिसमें कि कंप्लीटली आप अनप्रिपेयर्ड जाते हो टू टेक समवन्स इंटरव्यू. यू डोंट प्रिपेयर एनीथिंग इन एडवांस, एनी क्वेश्चंस इन एडवांस, एंड द इंटरव्यू फ्लोज. ओके, कि एज एंड व्हेन द रिस्पॉन्स कम्स. ओके, वेरी गुड एग्जाम्पल. बिल्कुल. बिकॉज हाँ, देयर क्वेश्चंस आर बेस्ड ऑन योर रिस्पॉन्सेज. ठीक है. रैंकिंग एंड स्कोरिंग. इन रैंकिंग मेथड द रिसर्चर प्लेसेस थिंग्स और आइडिया ऑन द बेसिस ऑफ कैटेगरी स्टार्टिंग फ्रॉम मिनिमम टू मैक्सिमम. ओके, रैंकिंग में बेसिकली आप स्कोर करके एक हायरार्की क्रिएट करते हो. देन कंस्ट्रक्शंस ऑफ मैप्स एंड मेथड्स. इसमें आप जियोग्राफिकल डेमोंस्ट्रेशंस बनाते हो. ठीक है. देन वी हैव डायग्रामिंग विच इज
helpful in summarizing the empirical data. Then case studies. Case studies is very important. Case study is something which will go on for a long period of time. This is something, what happened? Any doubt? And why are you laughing? What am I explaining? What topic is this under? Okay. Case study is a qualitative research method. Qualitative research method is any research method which is very much in depth. Agar aap survey karte ho, to aap, main agar is puri class ka survey karu kisi topic pe, like what is your opinion on global warming, theek hai? I create 10 questions और मैं फटाफट सबसे 10 questions एक Google form में fill करवा लूँ, ठीक है? That is like a quantitative research method कि जिसमें मैं brief में सबसे information ले रही हूँ, but I am targeting a lot of people at the same time. But in a case study, it is a more in-depth method, ठीक है? इसमें हम बैठ के अच्छे से analyze करेंगे चीजों को. We take a lot of quality content-rich data, ठीक है? तो इस केस में मुझे हर पार्टिसिपेंट को बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा, ठीक है? बट व्हेन इट कम्स टू अ केस स्टडी, इतनी बड़ी क्लास में सबका मैं केस स्टडी नहीं ले सकती. आई विल टेक ओनली अ फ्यू चिल्ड्रन, ओके? सो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन योर अ क्वालिटेटिव रिसर्च मेथड एंड अ क्वान्टिटेटिव रिसर्च मेथड. अ क्वालिटेटिव रिसर्च मेथड इज मच मोर इन डेप्थ एंड दैट इज वन ऑफ देम इज केस स्टडी. देन व्हाट डू वी हैव? वर्कशॉप्स. यहाँ पे आपको चार टाइप के दे रखे हैं. स्वॉट एनालिसिस, स्ट्रेंथ वीकनेसेस अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स. देन अप्रिशिएट इन्फ्लुएंस एंड कंट्रोल AIC. इसमें सारे स्टेक होल्डर्स दे टेक टुगेदर. देन पॉसिबल फ्यूचर वर्कशॉप्स एंड सिनेरियो वर्कशॉप्स. देन यू हैव 5 टाइप्स ऑफ ट्रायंगुलेशन. ट्रायंगुलेशन मीन्स लुकिंग एट एनी टॉपिक, एनी कंसेप्ट और एनी आइडिया फ्रॉम डिफरेंट एंगल्स. तो इसमें आपके 5 टाइप के ट्रायंगुलेशन है. डेटा ट्रायंगुलेशन, इन्वेस्टिगेटर, डिसिप्लिन थ्योरी एंड मेथडोलॉजिकल, ठीक है? नाउ वेरी इंपॉर्टेंट, द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ दिस यूनिट, इंटरवेंशन. व्हाट इज एन इंटरवेंशन? Right. So you see a social problem around you. Your intervention is targeted to solve or alleviate that problem to a certain extent. What are 2 types of interventions? Personal. Personal interventions क्या हो सकती हैं? Give me example of personal intervention. ये हमने बहुत in depth पढ़ा था. Exactly. What else? ओके, इट्स नॉट अ वेरी क्रिटिकल प्रॉब्लम टू सॉल्व, इट्स अ इमीडिएट प्रॉब्लम, ठीक है? देन दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, 5 स्टेप्स ऑफ इंटरवेंशंस. Identify problem. Arriving at a solution. Setting goals and designing the intervention. Design. Design the intervention. Implementation the intervention. ये तो आपके इंटरवेंशन के स्टेप्स हो गए. एक और, वो बाद में आएगा. आइडेंटिफाई अ प्रॉब्लम. अगर आपको मालूम ही नहीं है आपके इंटरवेंशन किस प्रॉब्लमैटिक फिनोमिनन को टारगेट कर रही है, यू डोंट इवन नो व्हाट इज योर ऑब्जेक्टिव ऑफ दैट इंटरवेंशन, ठीक है? दैट इंटरवेंशन कैन नॉट हैपन. इन दैट केस यू हैव टू फर्स्ट आइडेंटिफाई अ प्रॉब्लम दैट यू आर फेसिंग और समवन एल्स इज फेसिंग और द सोसाइटी एट लार्ज इज फेसिंग, ओके? Then the first step becomes identify a certain problem which you want to target through your intervention. Then arriving at a solution.
सॉल्यूशन पे हम कैसे अराइव करते हैं? हाइपोथेसिस क्रिएट करके. अब प्रॉब्लम अगर हमने आइडेंटिफाई कर ली, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए फर्स्ट वी नीड टू नो व्हाई दैट प्रॉब्लम इज हैपनिंग इन द फर्स्ट प्लेस. व्हाट आर द टू टाइप्स ऑफ फैक्टर्स विच क्रिएट एंड कॉज अ प्रॉब्लम? परपेचुएटिंग फैक्टर्स एंड देखो प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर्स. प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर इज समथिंग विच क्रिएट्स अ प्रॉब्लम एंड जिससे कि प्रॉब्लम स्टार्ट होती है. देन परपेचुएटिंग फैक्टर इज जो उस प्रॉब्लम को कंटिन्यूड रखता है. ठीक है. नाउ वंस यू हैव अंडरस्टूड व्हाट आर द कॉजेज, व्हाट आर द फैक्टर्स बिहाइंड अ प्रॉब्लम, देन यू ट्राई टू एस्टैब्लिश योर गोल्स. ठीक है. यू ट्राई टू एस्टैब्लिश योर गोल्स विच यू आर गोइंग टू कवर थ्रू योर इंटरवेंशंस. गोल्स आर लॉन्ग टर्म एंड ऑब्जेक्टिव्स आर शॉर्ट टर्म. ठीक है. थ्रू योर गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स यू ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट ऑल द नीड्स आर देयर. ठीक है. यू डू अ फॉर्मल एंड अ इनफॉर्मल नीड्स असेसमेंट. ये दो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है. एंड यू डिजाइन योर इंटरवेंशन अकॉर्डिंगली, अकॉर्डिंग टू द गोल्स, अकॉर्डिंग टू द ऑब्जेक्टिव्स दैट यू वॉन्ट टू अचीव फ्रॉम योर इंटरवेंशन. नाउ अंडरस्टैंडिंग द causes, which is identifying the problem is related to your goals and objectives. Theek hai. What you want to, for example, I want to have an intervention that solves world hunger. Okay, that is my problem and that is also my goal. Theek hai. So from your identification of a problem, your goals can also emerge. Theek hai. And accordingly, you design the intervention, implementing. Now, your intervention is created. Okay? You have your intervention in place. मुझे पता है कि मुझे ये ये steps करने हैं. ठीक है? This is how I am going to go about the intervention. Now, you go into the real world. You have gone to the real world and now you have to apply every single thing that you theoretically thought you want to conduct in the environment, in the culture, in the society. That is your implementation, which is your second last step. It is not the last step, it is the second last step. ये लिख लिया? ये तो लिख लिया? अच्छा, also go through objective, goals and activities. What are they? Three components of the program logic model. प्रोग्राम लॉजिक मॉडल क्या था? आपके ऑब्जेक्टिव्स और गोल्स को कॉजेस से रिलेट करके टू अंडरस्टैंड अ लॉजिक बिहाइंड व्हाई योर इंटरवेंशन इज गोइंग टू वर्क. ठीक है. दैट इज अ मॉडल दैट यू विल फॉलो एंड दैट इज कॉल्ड योर प्रोग्राम लॉजिक मॉडल. अगर किसी इंटरवेंशन को हम कंडक्ट कर रहे हैं उसकी एफिकेसी जानना इंपॉर्टेंट है, उसकी इफेक्टिवनेस जानना इंपॉर्टेंट है कि नहीं? तो आपने चार स्टेप्स तो वहां पे इंप्लीमेंट कर लिए जो इंटरवेंशन के थे. ठीक है. इज दैट इनफ? नो. यू हैव टू कम टू द लास्ट स्टेप ऑफ योर इंटरवेंशन विच इज इवैल्यूएशन. व्हाट इज इवैल्यूएशन?
reassessment. What else? Exactly. Outcome. So outcome is actually a second type of evaluation. So दो type के evaluations होते हैं. Outcome evaluation and process evaluation. Process क्या होता है? किसी भी चीज़ का process, like the steps and everything that is followed, ठीक है, in an intervention, वो हो गया आपका process. So process evaluation वो part है जिसमें कि आपकी intervention की इम्प्लीमेंटेशन को असेस किया जाता है, ठीक है. आउटकम इवैल्यूएशन इज वेयर आपके इंटरवेंशन के रिजल्ट्स को इवैल्यूएट किया जाता है, ठीक है. प्रोसेस इज अबाउट द इंटरवेंशन इटसेल्फ, आउटकम इज अबाउट द रिजल्ट्स ऑफ इंटरवेंशन, ठीक है. देन व्हाई शुड वी बी इवैल्यूएटिंग? Reasons for evaluation. Ethical reasons. Then we have, what are the reasons? Scientific, financial, or? These are basically the four reasons why you should evaluate any intervention. Ethical reason क्यों? Why is ethics important? हम intervention कर क्यों रहे? To benefit the society in a certain manner, to benefit the environment, right? So ethics is all about right and wrong. Ethics is all about moral values, okay? So that is why we need to understand whether or not our intervention was ethical or not. कि आपकी intervention से किसी को benefit हुआ भी कि नहीं, और क्या आपकी intervention से कहीं किसी को कुछ harm तो नहीं हुआ, ठीक है. So you need to have ethical reasons to evaluate your intervention, and if you realize that through your intervention some ethical mishappening has occurred, then that intervention should be disbanded. Okay? Scientific. Now, intervention is itself a scientific process, ठीक है. हमने पांच steps पढ़े थे about in the scientific process: description, prediction, explanation, determining causality and control, ठीक है. And we also studied the values: skepticism, objectivity, open-mindedness. So all these values and all these principles need to be in place. These scientific principles need to be in place now. Because your intervention is essentially a scientific process, it needs to be research backed. आपके intervention के steps से लेकर goals से लेकर causality से लेकर आपके implementation तक, everything needs to be research backed. All the process of your intervention should be research backed. That is why जब हम एक program logic model बनाते हैं, that needs to be backed by evidence. Okay, that means your intervention should be scientific in nature, and to understand whether, to what extent scientific methods were used in your intervention, we do a scientific evaluation as well. Then we talk about financial accountability. अच्छा, आप कोई कोई भी society में कुछ भी आप एग्जैक्टली फ्री फंड में तो कोई काम नहीं होगा, ठीक है. इफ़ अगर ठंड हो रही है बाहर एंड आई डिसाइड टू डिस्ट्रीब्यूट ब्लैंकेट्स अमंग पीपल हु आर इन द कोल्ड, ठीक है, इट विल टेक सम अमाउंट ऑफ फाइनेंशियल रिसोर्स. या तो मेरा अपना रिसोर्स जाएगा अगर मैं खुद इंटरवेंशन कर रही हूँ, या हो सकता है मुझे गवर्नमेंट या किसी NGO से फंडिंग मिल रही हो, ठीक है. फाइनेंसिस तो कहीं ना कहीं से इन्वॉल्व होंगे, ठीक है. एंड जो भी स्टेक होल्डर्स हैं इन दैट इंटरवेंशन, दे विल नीड टू नो कि हमने जितना पैसा लगाया है वो पैसा कहाँ कहाँ लगा, ठीक है. देर नीड्स टू बी अ फाइनेंशियल अकाउंटेबिलिटी.
there needs to be a responsibility with regards to the finances that are utilized in your intervention. Finally, program development. आपने एक रिसर्च कर दी, आपने एक इंटरवेंशन कर दिया, उसके बेसिस पे यू नीड टू डेवलप प्रॉपर प्रोग्राम्स, ठीक है, विच आर लॉन्ग टर्म, विच आर मोर कॉम्प्रिहेंसिव, दैट टैकल एनी सोसाइटल इशू. सो फॉर देम वी नीड टू कंडक्ट एन इवेल्युएशन, ठीक है. सो प्रोग्राम डेवलपमेंट इज मोर लाइक इन अ फ्यूचर पर्सपेक्टिव, कि आपने आज जो इंटरवेंशन किया उसकी इफेक्टिवनेस के बेसिस पे आप फ्यूचर में और क्या क्या इंटरवेंशन क्रिएट कर सकते हो और क्या क्या प्रोग्राम्स बना सकते हो, ठीक है. देन करेक्ट ऑर्डर इन टेक्स्ट क्वेश्चंस, करेक्ट ऑर्डर ऑफ डिजाइनिंग एन इंटरवेंशन. यहाँ पे 5 स्टेप्स दिए हैं, इसको करेक्ट ऑर्डर में लगाओ. लगाओ, सबसे पहले कौन सा आता है, देन अराइविंग एट अ सॉल्यूशन, गोल सेटिंग, देन इम्प्लीमेंटेशन, एंड लास्ट फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन इज आल्सो नोन एज, अभी कराया फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन, प्रोसेस इवैल्यूएशन, गुड. इंटरवेंशन प्रोग्राम्स आर evaluation to assess the need for financial accountability, true or false, true. Dash steps is also called needs assessment. Good. Dash means looking at issue from various angles. Triangulation. Dash techniques of workshop has origins in organizational analysis. Fourth. SWOT analysis. Good. Strength, weaknesses, and threats. Semi-structured interviews are of two types. Individual and focus group. Then Dash wrote the book of theory. Good. ये तो आपके objective questions हो गए थोड़े. यहाँ पे case study दे रखी है. Okay. हाँ, यू कैन, यू डोंट हैव टू नेसेसरली डू दिस केस स्टडी, यू कैन ऑल्सो लुक फॉर अनदर केस स्टडी विच इज समथिंग आई विल रिकमेंड. गो थ्रू डिफरेंट टाइप्स ऑफ सोसाइटल एंड कल्चरल इंटरवेंशंस दैट हैव टेकन प्लेस इन द इंडियन कॉन्टेक्स्ट, ठीक है. इफ नॉट देन, अगर एग्जाम में आते देन यू कैन राइट दिस केस स्टडी ऑल्सो, बट फॉर योर ओन नॉलेज गो थ्रू डिफरेंट टाइप्स ऑफ केस स्टडीज एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड ऑल दीज स्टेप्स. इवैल्यूएशन के स्टेप्स उसमें कैसे हुए हैं, उसमें इंटरवेंशन के स्टेप्स कैसे हुए हैं, उसका साइंटिफिक मेथड क्या है, ठीक है. गो थ्रू ऑल ऑफ दैट. सो इसमें, इस यूनिट में आपको क्या क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं, व्हाट इज केस स्टडी, वेट, पहले सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, पहले तो अप्लाइड सोशल साइकोलॉजी क्या है, नेचर एंड स्कोप, नेचर एंड स्कोप. देन साइंटिफिक एंड रिसर्च मेथड्स. Then what else? What is scientific understanding? Scientific understanding, ठीक है, उसी में आ गया.
व्हाट इज प्रॉब्लम फोकस, वो एक साथ आ सकता है. इंटरवेंशंस, दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक. इसमें टाइप्स आ सकते हैं इंटरवेंशन के, केस स्टडी आ सकती है, अलग से आएगी, स्टेप्स आ सकते हैं. ठीक है, वो इवैल्यूएशन में आ गया. इवैल्यूएशन में भी सेम टाइप्स एंड रीजंस. रिसर्च मेथड्स भी पूछे जा सकते हैं. इट विल बी अ पार्ट. देन हिस्ट्री ऑफ अप्लाइड साइकोलॉजी के बारे में कुछ भी पूछ सकते हैं. हिस्ट्री इस चैप्टर का मेन कॉन्टेक्स्ट हुई. ठीक है, दिस इज योर बेसिकली योर फर्स्ट यूनिट. फर्स्ट यूनिट बहुत बेसिक है. ठीक है, एक क्वेश्चन रह गया. क्या ये सब एटलीस्ट इतने टॉपिक्स आपके टिप्स पे होने चाहिए. यूज योर SLM, यूज योर Schneider. ठीक है, ट्राई टू रिसर्च डिफरेंट काइंड ऑफ केस स्टडीज. ट्राई टू मेक यूज ऑफ द इंटरनेट. ठीक है, थोड़ा इन सब में इन डेप्थ में जाओ. ठीक है, गेट अ मोर क्लैरिटी. गिव टाइम टू दिस यूनिट. ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है. This forms your basis for the next every unit that is to come. ठीक है, एनी डाउट्स इन दिस यूनिट? एनी डाउट्स? चेक, गो थ्रू योर सिलेबस, गो थ्रू द कंटेंट, ट्राई टू फाइंड आउट इफ देर आर एनी थिंग्स दैट यू डोंट अंडरस्टैंड. किसी चीज पे क्लैरिटी ना हो. हाँ, हाइपोथेसिस. ठीक है, बताती हूँ. और हिस्ट्री. ओके, और प्रॉब्लम फोकस. सी, प्रॉब्लम फोकस इज ऑल अबाउट आपकी जो डे टू डे लाइफ में वट एवर इशूज एंड प्रॉब्लम्स यू सी इन योर सोसाइटी, उन्हीं का एड्रेस है. ठीक है, देन आप पूछ रहे हो हिस्ट्री. सी, हिस्ट्री में आपको जो बुक में दिया है, यू कैन फॉलो ऑल दैट. उसमें आपकी डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिसर्चेस जो कंडक्ट हुई ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, वट ऑल इशूज दे टैकल्ड, कर्ट लुइन का एग्जाम्पल है आपका. देन आपके फर्स्ट जो बुक्स वगैरह पब्लिश हुई हैं, यू कैन गो थ्रू ऑल दैट. थोड़ा मेमोराइजिंग का है वो. ठीक है, देर इज नॉट मच टू अंडरस्टैंड. थोड़ा सा आपको यू विल हैव टू यू नो लर्न एंड मेमोराइज वो सब. ठीक है, हाइपोथेसिस क्या होता है ये जानना है. ठीक है, अभी इसको इरेज कर दूं. एनी अदर डाउट क्लास? ठीक, हाँ, आई विल सेंड यू, आई विल टेल यू. नोट्स? नोट्स तो नहीं है एज सच, बट देर आर रेफरेंसेस दैट यू कैन फॉलो. ठीक है, अच्छा, हम कोई भी अगर रिसर्च कंडक्ट कर रहे हैं, ठीक है, उस रिसर्च का कोई ना कोई रिजल्ट आता है. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल, मेरा रिसर्च है कि यूजिंग सोशल मीडिया फॉर मोर देन 3 hours अ डे कॉजेज स्लीप डिप्रिवेशन. ठीक है, मेरा सोशल मीडिया यूज, मैं हाइपोथेसिस एक्सप्लेन कर रही हूँ, रुको. सोशल मीडिया यूज की बात हम कर रहे हैं ऑन स्लीप. ठीक है, अब हाइपोथेसिस क्या होता है? आपने रिसर्च कंडक्ट किया और आपको एक पर्टिकुलर रिजल्ट आया कि हाँ कि 3 more than 3 hours
if you are using social media, sleep goes down. ठीक है, ये आपका result है. But before your result, we create a hypothesis. Hypothesis is a statement that you put before your research takes place कि मेरा result क्या आ सकता है. For example, there is no effect of social media on sleep. ठीक है, मेरा hypothesis ये है कि मैं research conduct करने से पहले मैं एक hypothesis statement देती हूँ कि there is no effect of social media on sleep, use of social media on sleep. ठीक है, बट मेरी फाइंडिंग ये आती है कि 3 घंटे से ज़्यादा अगर सोशल मीडिया यूज़ कर रहे हो तो स्लीप अफेक्ट होती है, तो दिस हाइपोथेसिस गेट्स रिजेक्टेड. ठीक है, वहीं अगर मैं लिखती हूँ देर इज एन इफेक्ट ऑफ सोशल मीडिया ऑन स्लीप और मेरी ये फाइंडिंग आती है तो मैं अपना हाइपोथेसिस एक्सेप्ट कर लेती हूँ. ठीक है, हाइपोथेसिस इज बेसिकली अ स्टेटमेंट विच यू स्टेट विच यू प्रोड्यूस बिफोर योर रिसर्च इज कंडक्टेड. आप पहले ही एक टेंटेटिव स्टेटमेंट लेके चलते हो कि मेरे रिजल्ट क्या आएगा. ठीक है, एंड उस रिजल्ट के अकॉर्डिंग आप अपना हाइपोथेसिस या तो एक्सेप्ट करते हो या फिर रिजेक्ट करते हो. ठीक है, सो दैट इज हाइपोथेसिस. समझ आया? अटेंडेंस किसी की रह गई तो उसमें भरो ना. एनी अदर डाउट्स? अटेंडेंस किसकी रह गई है? ठीक है, उसके बाद उसको पास कर दो. ऑल क्लियर? इज द यूनिट 1 रेडी? फिर कैन वी से यूनिट 1 में हम प्रॉपरली कंप्लीट कर पाएंगे सारे क्वेश्चंस? ठीक है, अब दो काम यूनिट 1 अब अच्छे से रिवाइज करेंगे एंड नेक्स्ट क्लास से पहले यूनिट 2 और यूनिट 3 के डाउट्स लेके आएंगे. हाँ, सो ब्रिंग ऑल योर डाउट्स, ब्रिंग एवरी क्वेश्चन दैट यू हैव. ठीक है, नेक्स्ट क्लास में वी विल रिवाइज द लास्ट 2 यूनिट्स. ओके, क्लियर? ओके.